आप बोलिए। बहुत अच्छी हो। शांति आंटी, आप यहाँ इतनी सारी ट्रक्स के साथ क्या कर रहे हो? यही करते हैं, टायर पंचर का काम करते हैं मैकेनिक का। टायर पंचर कैसे होता है? जैसे कील चुभ जाती है, हाँ, पत्थर लग जाता है, फिर क्या होता है? फिर उसकी हवा निकल जाती है। आप टायर का पंचर कैसे ठीक करते हो? टायर का पंचर जैसे उसकी ट्यूब निकाल ली अंदर से, ठीक है, फिर उसको घिसने के बाद फिर उसको पंचर लगा दिया, हाँ, फिर उसको गर्म करके उसमें ठप्पा लगा दिया, जैसे हो गया। आप ट्रक को ठीक करने के लिए कौन से औजार यूज करते हो? ये देखो ये अरे शांति आंटी, इसे तो पाना कहते हैं ना? ओ ये है नट खोलने वाला। हाँ जी। और वो कौन सा है? हाँ? इससे हवा देखते हैं। इससे हवा चेक करते हैं। शांति आंटी, तो यहाँ पे तो सब अंकल लोग हैं जो ट्रक ठीक कर रहे हैं। यहाँ पे तो कोई और आंटी है ही नहीं आपके आंटी अलावा। नहीं है मेरी, ऐसी आंटी यहाँ है नहीं। अरे वाह,